आलू के टेस्टी स्नैक कैसे बनाने हैं आइए देखते हैं। उसके लिए बॉयल आलू ले लिए हैं, उन्हें कुछ इस तरीके से मैश कर लिया है। उसमें डाले हैं मैंने यहाँ पर प्याज बारीक कटे हुए। उसके बाद मैंने इसमें डाली है ग्रीन चिल्ली। उसके बाद डाला है कस्तूरी मेथी। उसके बाद में मैंने इसमें डाल दिया है नमक, मिर्च, साथ ही में चाट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला, उसके बाद धनिया पाउडर। उसके बाद मैंने इसमें डाला है राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर इसके इस टाइप से स्नैक्स रेडी कर लिए हैं। एकदम गर्म तेल में इन्हें लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेके आप लोग ये स्नैक बनकर तैयार है।